हाय गाइस, कैसे हो आप सब। आइए बहुत ही हेल्दी स्मूदी बनाते हैं। इसे आप ड्रिंक भी कह सकते हैं। देखिए, सबसे पहले दूध लेना है, उसमें चिया सीड को फुला लेना है। फुला के इसमें 1 चम्मच डाल देना है। उसके बाद ये देखिए स्लाइस बनाना लेंगे, बनाने लें को हम लोग स्लाइस करके बनाना डाल देंगे। उसके बाद थोड़ी सी ड्राई फ्रूट्स ऊपर से गार्निश कर देंगे। गार्निश कर करके उसके बाद इसे हम लोग सर्व करेंगे। इसे आप यकीन मानिएगा, अगर आप डेली पीते हैं तो आपको कैल्शियम, मैग्नीशियम और आयरन की कोई कमी नहीं होने वाली है। और आपको ये ड्रिंक बहुत ही टेस्टफुल भी होता है। अगर बच्चे को देंगे तो बच्चे भी बड़े चाव से पी लेंगे और हर दिन आपसे बनवाएंगे। और इसमें थोड़े से 1 चम्मच शहद भी ऊपर से डाल दीजिएगा। और याद रखिए, शहद जो वो होना चाहिए वो मशीन वाला शहद नहीं होना चाहिए, ओरिजिनल शहद होना चाहिए। और थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो पसंद आए लाइक शेयर